हेलो गाइस, ऑल अबाउट इट के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज आपको मैं इस वीडियो में जियो फाई 2 की एक अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा। तो हम शुरू करते हैं। बॉक्स की बात करें तो हमें बॉक्स कुछ इस तरह देखने को मिलता है। यहाँ पे लिखा हुआ है जियो डिजिटल लाइफ। साइड में देखें तो हमें कुछ इसके यूनिक फीचर्स लिखा हुआ मिलता है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि हम अपना पर्सनल हॉटस्पॉट बना सकते हैं और यहाँ पे 31 डिवाइसेस तक हम कनेक्ट कर सकेंगे। यहाँ पे 2300 mAh बैटरी मिलता है, जैसे जिससे हम 6 से 7 घंटे तक बैटरी आराम से निकाल सकेंगे। और यहाँ पे लिखा है कि हम 32 GB तक एक मेमोरी कार्ड इसमें इंसर्ट कर सकते हैं और इसमें HD वॉइस कॉलिंग और वीडियो कॉलिंग का भी सपोर्ट मिलता है। अगर हम इसमें SD कार्ड डालें तो हमें वायरलेस शेयरिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है। साइड में देखें तो हमें यहाँ पे लिखा हुआ मिलता है विथ लव फ्रॉम जियो। इस तरफ लिखा हुआ मिलता है जियो फाई 2 योर पर्सनल हॉटस्पॉट। यहाँ पे और कुछ इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ मिलता है। जैसे प्राइसिंग की बात करें तो हमें यहाँ पे प्राइसिंग लिखा हुआ मिलता है 2329 रुपीज़, पर इस दशहरे के मौके पर हमें ये 999 रुपीज़ का मिल जाता है। आपको मैं इसके बाइंग लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। आप इसे रिलायंस जियो स्टोर और रिलायंस डिजिटल के स्टोर्स में ख़रीद सकते हैं। ऑनलाइन की बात करें तो ये फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन में भी अवेलेबल है। और यहाँ पे अगर एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पे इसका बॉक्स कंटेंट्स में लिखा गया है। हमें एक राउटर मिलता है, एक अडेप्टर मिलता है, एक USB केबल, एक बैटरी, एक इंफॉर्मेशन गाइड और एक वारंटी कार्ड। वेट की बात करें तो इसका वेट 208 ग्राम्स हो जाता है इंक्लूडिंग बैटरी। सार वैल्यू की बात करें तो हमें 1.26 मिल जाता है। नीचे देखें तो हमें यहाँ पे जियो फाई का वाईफाई SSID मिल जाता है और वाईफाई पासवर्ड मिल जाता है। आप इसे jiofy.local.html से बदल सकेंगे। मैं आपको इसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस डिवाइस के कुछ वारंटी के नॉर्म्स में मेंशन किए गए हैं कि किस पॉइंट पर ये कौन सा वारंटी वैलिड होगा। अब बॉक्स को यहाँ पे हटा दे तो हमें मिल जाता है ये डिवाइस जियो फाई। हम इसे बाद में देखेंगे। अब हम इसे हटाएंगे तो हमें यहाँ पे कुछ चीज़ें मिल जाएंगी। जैसे ये है उसका USB चार्जिंग केबल। यहाँ पे ये आप जैसा कि देख सकते हैं कि ये USB टू माइक्रो USB केबल है। अब इसे भी हटा देते हैं। यहाँ पे देखें तो हमें इसका चार्जर अडेप्टर मिल जाता है। अडेप्टर की रेटिंग हमें शायद यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाता है। अडेप्टर की रेटिंग की बात करें तो हमें इसकी रेटिंग मिलती है 5 वोल्ट 0.2 एम्पियर के ऊपर, और इतना ही कुछ लिखा हुआ है इसमें। अब हमें यहाँ पे मिल जाता है उसका बैटरी में यहाँ पे उनके कुछ वार्निंग्स लिखे हुए हैं कि किस तरह से हम बैटरी को यूज़ कर सकेंगे। इस तरफ हमें मिल जाता है उनके और कुछ डिटेल्स, जैसे कि इस बैटरी को टीम सियांट के किसी कंपनी ने बनाया है। इसमें उनका वोल्टेज और ये सब मिल जाता है। जैसा कि आपको मैंने पहले बताया था कि ये बैटरी 2300 mAh कैपेसिटी का है। अब इसे हम साइड में कर देते हैं। अब डिवाइस को हम अपने सामने रखते हैं। इसे निकाले तो हमें आप देख सकते, हम इस लीफ को भी निकाल देते हैं। लीफ को निकालने के बाद आप देख सकेंगे कि इसमें कितना प्रीमियम फीलिंग आ रहा है इसको पकड़ने में। ये डिवाइस लाइट वेट है। मैंने यहाँ पे एक जियो का स्टिकर पहले ही लगा दिया था जब मैंने इसे परचेज़ किया था। यहाँ पे हमें मिल जाता है एक WPS बटन और यहाँ पे एक माइक्रो USB पोर्ट जिससे हम चार्ज कर सकते हैं, और एक टेदरिंग का भी सपोर्ट है जिसमें हम कंप्यूटर को डायरेक्टली USB के थ्रू लगा सकेंगे। यहाँ पे एक जियो का मिल जाता है। यहाँ पे मिल जाता है हमें इसका पावर बटन जिससे हम कुछ फंक्शंस ऑपरेट कर सकते हैं। अब हम पीछे को खोलते हैं। इसको निकालने पर हमें कुछ चीज़ें देखने को मिल जाता है। जैसे यहाँ पे कुछ डिटेल्स लिखा हुआ है। एक मिनट में फोकस कर लो। फोकस होने में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है। जैसा कि आप दूर से फिर भी देख सकेंगे कि इसमें एक सिम कार्ड का स्लॉट है, सिंगल सिम, और यहाँ पे उसका माइक्रो SD स्लॉट है। अब हम बैटरी को इंसर्ट कर देते हैं। अब हम इसमें बैटरी इंसर्ट करते हैं। इंसर्ट करने के बाद
अब हम इस चीज़ को लगा देते हैं। इसको लगा देने के बाद हम इसे पावर ऑन करते हैं। यहाँ पे कुछ इंडिकेटर्स दिए गए हैं, जैसे ये पावर लाइट, ये बैटरी इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे नेटवर्क इंडिकेटर, हमें मोबाइल डाटा मिल रहा है कि नहीं, वाईफाई इंडिकेटर, और ये WPS इंडिकेटर दिया गया है। जब हम WPS बटन को यूज़ करेंगे तो यहाँ पे वो WPS इंडिकेटर वाला बटन भी जलेगा। तो एज़ पर इंडिकेटर यहाँ पे नेटवर्क रेडी हो रहा है। जैसे कि हमने इसको टर्न ऑन किया तो ये अभी इसमें इंडिकेटर्स ब्लू हो रहा है। जब ये ग्रीन हो जाएगा तो हम इसे यूज़ करने के लिए तैयार हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। मैं हर हफ्ते अपनी क्वालिटी बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं आपसे भी यही उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। धन्यवाद।